कच्चा आंवला लाके उसका रस निकाल लें। इस रस को चाहे आप शहद में मिला के चाट लें, चाहे नवाए पानी में मिला के पी लें, चाहे आप दूध में मिला के पी लें। आपको खांसी एकदम ऐसे शांत हो जाएगी जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती है। परंतु खांसी आपकी ज़्यादा देर की है तो फिर सूखे आंवले को कूट के उसका पाउडर बना के दूध में उबाल करके और उसके अंदर घी डाल के तब इसको पीना। अब आपकी वो खांसी खत्म हो जाएगी। परंतु यह है कि खांसी 10-15 दिन से ज़्यादा टाइम ना होता भाई। यदि आपकी खांसी महीने से ऊपर हो चुकी है फिर आपको नाड़ी परीक्षण के बाद ही दवाइयाँ लेनी कि कौन कौन सी दवाइयाँ लेनी है। और खांसी बंद करने के लिए एक नहीं, हमारे पास लाखों दवाइयाँ हैं, क्योंकि मुझे जड़ी बूटियों की पहचान है। मैं 10,000 जड़ी बूटियों को जानता हूँ जिनसे रोगों का निवारण करता हूँ। मौसम के अनुसार और जहाँ हम पैदा होते हैं वहाँ के वातावरण के अनुसार हर एक रोग के लिए एक नहीं सैकड़ों ऐसी जड़ी बूटी हैं जो कि हर एक रोग को ऐसे समाप्त करती हैं जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। तो आज मैंने पूरे संसार से एक निवेदन किया है कि जब कोई अपना उपचार करा के थक जाए